नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप। मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ मल्टीमीडिया स्पीकर। उसका ऑडियो चले गए वाला है। ऑडियो कैसे लाने का तरीका बताता हूँ मैं आपको। तो देखिए, ये पहले खोलने का है। इसको खोलने का तरीका ये इसे खुल जाता है। ये खुलने के बाद आपको पहले टेस्ट करना है ये ऑक्स केबल। ऑडियो नहीं आ रहा है तो पहले ऑक्स केबल चेक करने का है। ये ग्राउंड चेक करने का पहले, ग्राउंड के बाद 2 नंबर पिन चेक करने की है। देखिए, ये ऑक्स केबल अपना चालू है। ऐसे फिर बाद में आपको क्या करना है दोस्तों, मेंस कॉर्ड को एसी में लगाना है। इसकी आईसी पे नहीं तो वीसी पे क्लिक लेना है। वीसी पे क्लिक नहीं आ रही है तो आईसी पे क्लिक लेना है। आईसी पे क्लिक नहीं आ रही है। आगे के स्टेप बताता हूँ आपको दोस्तों, पूरी ध्यान से देखिए। आईसी का वोल्टेज पूरी तरह ड्रॉप हो रहा है तो आप उनका ही काम करने का है। आईसी नंबर है इसका क्यों क्या होगा 2822 इसका नंबर है। ये आपको चेंज करने की है। आईसी चेंज करने के बाद आपका ऑडियो पूरी तरह आ जाएगा और अपना मल्टीमीडिया स्पीकर चालू हो जाएगा। दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक ठोकिए। बेल का बटन भी दबाइए। थैंक यू, धन्यवाद। ऐसे ही हमारे अगले वीडियो देखते रहिए। धन्यवाद।